तो दोस्तों वीडियो को अंत तक देखना। वो देखिए डॉक्टर साहब कैसे खांस रहा है। जैसा कि आपने बताया था मैंने उसको बांध के रखा है। आप किसी तरह से सुई लगा दीजिए बस। अबे तू टेंशन मत ले, इस बार तो साले को सुई लगा कर रहूंगा। ये मेरे साथ कंपाउंडर है ना, ऐसे ऐसे मरीज को रोज पकड़ता है। चलो भाई। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। हट हट हट। अबे कंपाउंडर पकड़ इसको। साला तुम कौन बात के कंपाउंडर हो, पकड़ो उसको। और अभी तो रुको। डॉक्टर साहब काली बात।